Hey, great morning friends. मैं डॉक्टर अमित सर्टिफाइड न्यूट्रिशन काउंसलर आरसीएम वर्ल्ड्स एमरल्ड अचीवर और अभी सर्दी जुकाम खांसी का दौर चल रहा है। स्पेशली एक बेहतरीन नया प्रोडक्ट की जानकारी देने के लिए वीडियो मैंने आपके लिए तैयार किया है। एमएम हेल्थ केयर का ये एक बहुत ही जबरदस्त आयुर्वेदिक हर्बल कफ सिरप है जिसके अंदर जड़ी बूटियां मिली हुई है जो कि हम पिछले कई जमानों से इस्तेमाल करते आ रहे हैं। इसमें मिला है भ्रांगी, सोमलता, लसुड़, तुलसी, अजनीर, बहेड़ा, अनारदाना, बनापसा, काइफल, नौसादर, कपूर, पुदीना, इस तरह की बेहतरीन जड़ी बूटियां इसके अंदर मिली हुई है जो कि कफ को खत्म करती है, कोल्ड से राहत दिलाती है, गले के इन्फेक्शन को दूर करती है और पूरी तरह से नेचुरल प्राकृतिक आयुर्वेदिक फार्मूला है। तो बाजारू कफ सिरप से मुक्ति पाइए। एमएम हेल्थ केयर के कासनील कफ सिरप को अपनाइए, आयुर्वेद को बढ़ावा दीजिए, स्वदेशी अपनाइए, देश बचाइए और एलोपैथिक कफ सिरप से होने वाले साइड इफेक्ट से अपने बच्चों को भी बचाइए, खुद भी बचे रहिए। आज ही शुरू कीजिए, आज से ही शुरू कीजिए। किसी भी गले की इन्फेक्शन के लिए, छोटे मोटे चैलेंज के लिए, कफ के लिए, कोल्ड के लिए, बच्चों को खांसी चल रही है, सूखी खांसी चल रही है, गीली खांसी चल रही है, इसमें विशेष रूप से जो फोकस किया गया है साथियों, तुलसी के बारे में सभी को पता है, बनापसा के बारे में सबको पता है, सोमलता के बारे में सबको पता है, पुदीना के बारे में सबको पता है और मैं बाकी आपको क्या कहूं। इन सब चीजों का विशेष रूप से प्राकृतिक नेचुरल मिश्रण और स्पेशल बात यह है कि यह हनी बेस्ड सिरप है। इसमें शुद्ध शहद मिलाया गया है जो कि बच्चों को इजीली, इसका टेस्ट भी बहुत शानदार है, इसको बहुत मतलब आसानी से इसको कोई भी व्यक्ति पी सकता है। लाजवाब टेस्ट है। ये देखिए मैं आपको पी के दिखा रहा हूं। गले से फील करते हुए इसको अंदर उतारेंगे, बहुत मजा आएगा। बहुत प्यारा टेस्ट है, नेचुरल टेस्ट है। और वैसे भी जिनको अपना गला साफ रखना है, मैं ऐसा कहता हूं कि किसी को खांसी नहीं है लेकिन गला साफ रखना है तो भी इस जड़ी बूटियों युक्त कफ सिरप को जरूर इस्तेमाल करें। तो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं आपसे।